सुख और शांति का स्वप्न देखते देखते उसका पूरा जीवन व्यतीत हो जाता है, लेकिन सुख और शांति को वो प्राप्त नहीं कर पाता है। यदि पाता भी है तो क्षणिक पाता है, शाश्वत सुख को नहीं पाता, शाश्वत शांति को नहीं पाता। इसका कारण क्या है? सदगुरु कबीर साहब ने बीजक के अंतर्गत इसके लिए एक शब्द कहा है, पानी में मीन पियासी मोहि सुनी सुनी आवत हासी। इसी में एक कड़ी है, आत्म ज्ञान बिना नर भटके कोई मथुरा कोई काशी, जैसे मृगा नाभि कस्तूरी बन बन फिरत उदासी मोहि सुनी सुनी आवत हासी। सदगुरु कबीर साहब कहते हैं कि जैसे कोई मछली पानी के अंदर रह करके और मछली दुनिया को बतावे कि हम प्यास से तड़प रहे हैं, तो यह दुनिया के लिए एक मजाक की बात होगी कि नहीं होगी? क्योंकि जिस पानी को पीने से प्यास बुझती है, उस पानी में ही जिसका घर हो, अब फिर भी वह विकल हो, परेशान हो कि हम प्यास से तड़प रहे हैं, तो इससे बड़ा दुर्भाग्य और क्या हो सकता है? कोई व्यक्ति सुख शांति के सागर में डूबा हुआ रहे फिर भी वह सुख के लिए ही तड़पे, कोई व्यक्ति शांति के सागर में डूबा रहे फिर भी वह शांति के लिए ही तड़पे, तो इससे बड़ी अज्ञानता, इससे बड़ा दुर्भाग्य और क्या हो सकता है? कबीर साहब कहते हैं जैसे उस मछली के कथन पर मुझे हंसी आ रही है कि है पानी के बीच, लेकिन वह प्यासे प्यासे तड़पते तड़पते जीवन भर तड़प करके मर जा रही है, उसी तरह से मनुष्य की अज्ञानता पर मुझे हंसी आ रही है कि सुख की परम कुंजी इसके पास में है, सुख का परम द्वार इसके सामने है। दरवाजा, सुख के दरवाजे पर, शांति के दरवाजे पर, मुक्ति के दरवाजे पर खड़े रह करके और फिर भी यह अभागा माथा पीट रहा है कि हम दुखी हैं, हम परेशान हैं, उलझे हुए हैं। सदगुरु कबीर साहब कहते हैं मुझे हंसी आ रही है, पानी में मीन पियासी रे मोहे सुनी सुनी आवत हासी, आत्म ज्ञान बिना नर भटके कोई मथुरा कोई काशी रे, आत्म ज्ञान बिना नर भटके कोई मथुरा कोई काशी रे, जैसे मृगा नाभि कस्तूरी बन बन फिरत उदासी रे मोहे सुनी सुनी आवत हासी, पानी में मीन पियासी रे मोहे सुनी सुनी आवत हासी। साहब कहते हैं कि पानी में मछली प्यासी है, ये उसकी मूर्खता पर हंसने के अलावा कोई कुछ नहीं कर सकता। वैसे जिसके पास आत्मज्ञान का द्वार खुला हुआ हो, अब वह आदमी, वह प्राणी शांति के लिए तड़पे, बोलिए सद्गुरुदेव की। मैं निवेदन कर रहा था कि आत्मज्ञान के अभाव में मनुष्य इस संसार में विकल होता है। जैसा कि अभी हमारे पूज्य श्री यशेंद्र साहब जी बता रहे थे कि मनुष्य को
अपने शरीर का ज्ञान है, अपने जाति का ज्ञान है, अपने पद का ज्ञान है, अपने प्रतिष्ठा का ज्ञान है, लेकिन अपने आप का ज्ञान नहीं है। और जब तक कोई व्यक्ति अपना ज्ञान, अपना पता नहीं प्राप्त कर पाएगा, तब तक उसकी विकलता खत्म नहीं होगी। इसको संत जन एक कहानी के, बड़े रोचक कहानी के माध्यम से बताते हैं कि एक बार की बात है, किसी गांव में 10 चोर चोरी करने के लिए निकला। तो 10 चोर जिस गांव में चोरी करने जा रहा था, उस गांव के बीच में एक नदी पड़ रही थी। नदी छोटी थी, लेकिन जिस समय वो चोरी करने के लिए जा रहा था, वो सावन भादव का महीना था। अचानक किसी ऊंचे स्थान पर जोर की बारिश हुई होगी, सब पानी गड्ढे वाले नाले में आ गए होंगे। दिन के समय में, जिस समय में वो देख करके आया होगा किधर से भागना है, किधर से क्या करना है, तब तो नदी में पानी नहीं होगी, ठीक होगा। और सावन भादव का महीना होने के कारण अचानक 1 घंटे में पानी लबालब भर गए नाले में। तो जब चोरी करने के लिए गया तो कहा कि योजना बन गई है तो पानी रहे कि कुछ रहे, लेकिन जाना है। तो ऐसा सोच करके सबको थोड़ा बहुत तैरने भी आता था, तो नदी पार कर गया। नदी पार करके जब उस पार गया तो अचानक सभी दोस्तों के मन में, चोरों के मन में ये भावना जगी कि भैया नदी पार करके आए हैं, घर से तो 10 निकले थे, एक बार गिनती कर ली जाए कि 10 साथी हैं कि नहीं है। और यदि कहीं एक आध ठोक डूब गया, खो गया पीछे में, तो अभी तुरंत डूबा है तो उसको खोज लेंगे, तो कम से कम मरेगा नहीं। तो इस ख्याल से गिनती कर लिया जाए। तो 10 आदमी जितना था साथ में, सब लोग किनारे पर खड़े हो गए और गिनती करना शुरू किया। गिनती करते करते गिन रहा है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9। अब 9 तक पूरा हो रहा है, लेकिन चला तो 10 था। गिनती 9 तक ही पूरी हो रही है। दूसरे ने कहा कि भैया ये तो बड़ा गजब हो गया, 9 ठो ही पूर रहा है। दूसरे ने कहा रुक हम गिनते हैं, और गिनना शुरू किया। वह भी 1 2 3 4 5 6 7 8 9। वह भी कह रहा हाँ भाई सही कह रहे हो कि 9 ही पूरा हो रहा है। तीसरे ने कहा कि आपसे कुछ मिस्टेक होता होगा, हम गिन लेते हैं। वह भी गिनती कर रहा है, 9 तक ही गिनती पूरी हो रही है। इस तरह से प्रत्येक आदमी बारी बारी से गिनती कर रहा है, और वह गिनती 9 तक ही जा रही है। अब सबको छटपटी लग गई कि हाँ भाई सबको ही गिने, लेकिन सबका 9 ही पूरा हो रहा है। बड़ी बेचैनी। अब नदी में डुबकी मार मार करके खोज रहा है कि कहीं कोई डूब गया हो, माथा उठा हाथ लगे, खींच करके किसी तरह बाहर लावे। अब खोजते खोजते, खोजने के चक्कर में एकदम रात बीत गई। सुबह होने की स्थिति में आई। ब्रह्म मुहूर्त में एक महात्मा टहलते टहलते जा रहे थे, उसी रास्ते से घूमने के लिए निकले होंगे। देखते हैं कि सुबह सुबह कोई आदमी नदी में डुबकी मार मार करके कुछ खोज रहा है। तो पूछा उसमें से, क्या खोज रहे हो? तो डर से बताया तो जा नहीं रहा है, लेकिन महात्मा समझ करके कहा कि महाराज क्षमा कीजिए, ये बताने लायक बात तो है नहीं, लेकिन आप महात्मा हैं इसलिए आपको बताना थोड़ा उचित समझ रहे हैं। हकीकत बात यह है कि आज रात हम लोग चोरी करने के लिए निकले थे। जिस समय देख करके गए थे नदी में पानी थी नहीं, अचानक जब आए तो नदी में पानी बढ़ गई। इसके वजह से हम लोग तैर करके आ रहे थे, घर से निकले थे 10 आदमी, लेकिन इस किनारे तक पहुंचे हैं। गिनती करते हैं तो 9 ही पूरा हो रहा है। एक आदमी गिनती करे तो बात समझ में आवे कि गलत सही हो सकता है। बारी बारी से सभी आदमी गिनती कर रहे हैं और संख्या 9 तक ही पहुंच रहा है। महात्मा ने कहा कि ऐसा है क्या? अच्छा एक बार मुझे भी गिनने दो, तो खड़ा हो जाओ सब लाइन में। लाइन में खड़ा हुआ। खड़ा होने के बाद महात्मा जी गिनते हैं तो देखते हैं तो 10 तो पूरा हो रहा है। फिर उससे पूछा कि भैया तुम लोग कैसे गिनती करते थे जी?
तो लाइन में खड़ा करके सबको गिन रहा था, 1 2 3 4 5 6 7 8 9। समस्या यह थी कि सामने वाले को तो वह गिनती कर रहा था लेकिन अपनी गिनती कर ही नहीं रहा था। तो जब सबकी गिनती कर रहा था किंतु अपनी गिनती उसमें शामिल नहीं कर रहा था तो परेशान था। महात्मा आया, महात्मा ने समझाया कि दूसरे को गिनते गिनते थक जाओगे, लेकिन जब तक उसमें अपनी गिनती भी शामिल नहीं करोगे तब तक तुम इस विकलता से पार नहीं जा पाओगे, परेशानी से पार नहीं जा पाओगे। संत जन ये कहानी बता करके दुनिया को ये समझाना चाहते हैं कि जैसे वह चोर बाकी 9 की गिनती करने पर अपनी गिनती जब छोड़ देता था तो उसको भर रात परेशान रहना पड़ा, ठीक उसी प्रकार से हे मानव, पूरी दुनिया के आप सारे खगोल पिंड ब्रह्मांड को जान लीजिए, पूरे दुनिया के देवी देवता कथा कीर्तन कहानी को जान लीजिए, पूरे दुनिया के सारे रहस्यों को जान लीजिए, लेकिन जब तक आप अपने आत्म तत्व को नहीं जानेंगे, जब तक आप स्वयं को नहीं जानेंगे, तब तक आपके आवागमन का चक्र नहीं मिटेगा, तब तक आपके जीवन की अशांति नहीं मिटेगी। सबको हम जानते हैं, अपने आप को कब जाने? हमने रामायण को जान लिया, हमने गीता को जान लिया, हमने वेद को जान लिया, हमने पुराण को जान लिया, हमने शास्त्र को जान लिया, हमने कथा कहानी सब कुछ जान लिया, अपने आप को कब जानेंगे? और जो दूसरे की कथा को जानता है किंतु अपनी कथा नहीं जानता, उसके जीवन की व्यथा का कभी अंत नहीं होता है। दूसरे की कथा, चाहे वह भगवान की कथा हो कि भगवती की कथा हो कि किसी की भी कथा हो, दूसरे की कथा थोड़ी देर के लिए हमारे मन में सुकून पहुंचा सकता है, संतुष्टि पहुंचा सकती है, लेकिन यदि हमको अपने जन्म मरण के बंधन की व्यथा को खत्म करना है, आवागमन के चक्र को खत्म करना है, तो निश्चित रूप से प्रत्येक व्यक्ति को अपने आत्म तत्व की कथा सुनना पड़ेगा, अपने आत्मज्ञान को, आत्म रहस्य को जानना पड़ेगा। और उस आत्मज्ञान को, आत्म रहस्य को जानने का एक ही मार्ग है जिसको हम सत्संग कहते हैं, उनको बताने वाले को हम सद्गुरु कहते हैं। जब तक व्यक्ति आत्मज्ञान तक न पहुंचे, कोई व्यक्ति कहे कि हम शास्त्रों को पढ़ करके, रामायण गीता इत्यादि पढ़ करके हम अपना कल्याण कर लेंगे, तो कबीर साहब तो कहते हैं कि तब शब्द की छाया पकड़ के केवल भटकते रहोगे। एक साखी है कबीर साहब का, एक शब्द का एक छोटा सा हिस्सा कि बिन विवेक भटकत फिरे पकड़ शब्द की छां। कबीर साहब कहते हैं कि यदि तुम्हारे अंदर स्वयं का विवेक जागृत नहीं हुआ, जड़ और चेतन का ज्ञान उत्पन्न नहीं हुआ, आत्म और अनात्म का ज्ञान उत्पन्न नहीं हुआ, तो केवल शास्त्रों के शब्द को पकड़ करके जीवन भर भटकते रहोगे, कुछ हाथ से हासिल नहीं होगा। कुछ लोगों को लगा कि कबीर साहब निर्गुण परंपरा वाले हैं, शायद इसीलिए कथा कहानी का ज्यादा वैल्यू नहीं देता है। अभी मैं बैठा हुआ था कमरे में, सुबह से आज कुछ ज्यादा लोग मुझसे मुलाकात करने के लिए आए, तो यहीं पर इसी इलाके के कोई सज्जन मुझसे मिलने गए, शायद हो सकता है इसी में बैठे हो कहीं, या नहीं भी आए हो। तो वो मुझसे जब मिलने आए तो बातचीत करने के दरमियान उन्होंने कहा कि मेरी उम्र लगभग 50-60 के आसपास हो रही है, मैं लगभग 25-27 संस्थाओं में गया हूं, सब जगह घुमा हूं, सबसे कुछ पूछा हूं, सबसे जाना हूं। आप प्रवचन कर रहे थे, आपकी बात सुनने में तो अच्छी लग रही थी लेकिन समझ में नहीं आ रही थी। तो मैंने कहा क्यों? सुनने में अच्छी लग रही थी, समझ में नहीं आ रही थी, ये तो बात थोड़ा उल्टा पुल्टा लग रहा है। या तो समझ में नहीं आएगी तो सुनने में अच्छी नहीं लगेगी, या सुनने में अच्छी लगेगी तो इसका मतलब समझ में आ रही है। लेकिन आप दोनों बात तो एक दूसरे के विपरीत कह रहे हैं कि सुनने में अच्छी लग रही थी लेकिन समझ में नहीं आ रही थी। मैंने कहा क्यों नहीं समझ में आई? उन्होंने कहा कि हम लोगों को कोई भी बात कथा के माध्यम से सुनने की आदत है। आप लोग जो प्रवचन करते हैं तो लगता है कि किताब पढ़ रहा है, लेकिन दूसरे जगह हम लोग इस इलाके में जब प्रवचन सुनते हैं तो कोई न कोई, चाहे किसी भी महापुरुष के कथा के नाम से होती है, उस कथा के माध्यम से जब कोई बात सुनते हैं तो वो बात जल्दी समझ में आती है।
हम कहे ठीक है, हो सकता है, लेकिन एक बात आपको समझना होगा, कथा किसी भी महापुरुष की हो, जीवन का चरित्र होता है। और कथा को साहित्य की विधा में महाकाव्य कहा जाता है। यही कारण है कि संतों की परंपरा, निर्गुण संतों की परंपरा में जिन महापुरुषों का नाम आप सुनेंगे, उन महापुरुषों ने कोई महाकाव्य नहीं लिखा। महाकाव्य का मतलब जानते हैं कि नहीं? काव्य कई प्रकार के होते हैं, जिसमें प्रबंध काव्य होता है, खंड काव्य होता है, महाकाव्य होता है। चाहे वो रामचरितमानस हो, कि चाहे श्रीमद् भागवत हो, कि चाहे हरिओद जी का प्रिय प्रवास हो, कि चाहे मैथिली शरण गुप्त जी का साकेत हो, कि चाहे गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज का रामचरितमानस हो, साहित्य की विधा में इन सब को महाकाव्य के रूप में गिना जाता है। और महाकाव्य जो होता है उसमें किसी एक व्यक्ति के जीवन के संपूर्ण चरित्र का चित्रण होता है। उस चरित्र के माध्यम से उसमें कुछ अच्छाइयां भी होती है, कुछ बुराइयां भी होती हैं। उन अच्छाइयों और बुराइयों को पढ़ करके, सुन करके, समझ करके व्यक्ति उससे प्रेरित होता है। तो कथा कहानियां हमारे जीवन को प्रेरित करने के लिए अच्छी बात है। श्री राम के जीवन में यदि मर्यादा है कि वह माता पिता की सेवा करते हैं, तो उन कथाओं के माध्यम से हमें भी ये प्रेरणा मिलती है कि हमें भी अपने माता पिता की आज्ञा का पालन करना चाहिए। श्री राम जी यदि अपने चरित्र के माध्यम से दिखाते हैं कि भगवान से भी गुरु का, संत का पद ऊंचा होता है, तो उनके शिक्षा से हमें ये प्रेरणा लेनी चाहिए कि हमें भी अपने जीवन में संत पुरुषों का, गुरुजनों का आदर सम्मान करना चाहिए। श्री राम जी के चरित्र में यदि यह झलकता है, उनकी कथाओं में झलकता है कि भाई भाई के प्रेम की खातिर राजमहल जैसे, राज सत्ता जैसे चीजों को भी फुटबॉल बना करके ठुकराया जा सकता है, तो उनके भी चरित्र से हमें ये शिक्षा लेनी चाहिए कि हमें भी अपने भाई भाई के बीच में प्रेम को महत्व देना चाहिए। जगह जमीन 1-2 कट्ठा 1-2 इंच दाएं बाएं हो भी जाए, उसके लिए भाई के प्रेम को नहीं ठुकराना चाहिए। यह रामचरितमानस से शिक्षा लिया जा सकता है, यह प्रेरणा लेनी चाहिए। तो उन कथाओं में अपने जीवन चरित्र को सजाने के लिए कुछ प्रेरक चीजें हैं। उन प्रेरक चीजों से हमें प्रेरणा लेना भी चाहिए और अपने जीवन को अनुशासित बनाना चाहिए, अपने जीवन को मर्यादित बनाना चाहिए। लेकिन हमारा जीवन केवल सामाजिक जीवन ही नहीं है ना, हमारा जीवन केवल पारिवारिक जीवन ही नहीं है ना, हमारा जीवन केवल शारीरिक जीवन ही नहीं है ना, हमारा जीवन केवल व्यवहारिक जीवन तक सीमित नहीं है ना। ये कथा, ये कीर्तन, ये कहानियां हमारे व्यक्तिगत जीवन को, हमारे सामाजिक जीवन को, हमारे पारिवारिक जीवन को व्यवस्थित कर सकता है। लेकिन आध्यात्मिक जीवन जीने के लिए जो सबसे बड़ा जीवन होता है, जो सबसे ऊंचा जीवन होता है, उस सबसे ऊंचे जीवन के मार्ग को प्राप्त करने के लिए, जीवन के सर्वोच्च ज्ञान को प्राप्त करने के लिए ये कथा और कहानी हमें मदद नहीं कर सकेगा। उस जीवन के सर्वोच्च ज्ञान को प्राप्त करने के लिए हमें सत्संग में आकर के, संत सदगुरु की शरणागति लेकर के, सदगुरु से युक्ति जान करके हमें जीवन का सर्वोच्च ज्ञान, जिसको आत्मज्ञान, जिसको ब्रह्म ज्ञान कहते हैं, जिसको परमात्म ज्ञान कहते हैं, उसको प्राप्त करना चाहिए, उसको जानना चाहिए। और यदि कोई व्यक्ति केवल कथा कीर्तनों में उलझा रहेगा, तो उसके लिए गोस्वामी तुलसीदास जी ने भी बड़ी डांट लगाई। गोस्वामी तुलसीदास जी से किसी ने पूछा कि जीवन में सबसे बड़ा दुख क्या है? गोस्वामी तुलसीदास जी ने कहा, जीवन का सबसे बड़ा दुख है आवागमन का दुख, जिसको पूज्य महर्षि मेही बाबा के पदों में भी हमारे संत जन गाते हैं कि आवागमन सम दुख दूजा है नहीं जग में कोई, इसके निवारण के लिए प्रभु भक्ति करनी चाहिए, प्रभु की भक्ति करनी चाहिए। किस लिए? तो आवागमन के चक्र को छुड़ाने के लिए। गोस्वामी तुलसीदास जी से पूछा गया कि जीवन में सबसे बड़ा दुख क्या है? गोस्वामी तुलसीदास जी ने भी कहा, जड़ चेतन ग्रंथि पड़ गई, जदपि मृषा छूटत कठिनाई। गोस्वामी जी कहते हैं कि सबसे बड़ा दुख है कि जड़ और चेतन की गांठ जो पड़ गई, जिसको भवबंधन का गांठ कहते हैं,
जिसको आवागमन का गांठ कहते हैं, जिसको जन्म मरण का गांठ कहते हैं, इस जीव के साथ में इस प्रकृति का ये गठबंधन हो जाना ही सबसे बड़ा दुख का कारण है। जड़ और चेतन का एक दूसरे में घुल मिल जाना ही सबसे बड़ा दुख का कारण है। और इसका निवारण तभी होगा जब जड़ से चेतना को अलग करेंगे, जड़ पिंडों से चेतन जगत को छुड़ा करके चेतन को अकेला कर लेंगे, तब जाकर के आवागमन का चक्र छूटेगा, जन्म मरण का बंधन कटेगा। तो गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं, जड़ चेतन ग्रंथि पर गई। गोस्वामी जी ग्रंथि कह रहे हैं, इसको आम बोलचाल में हम लोग गांठ कह लीजिए। जिसको आम बोलचाल में गांठ कहा जाता है उसी को साहित्य की भाषा में ग्रंथि कहा जाता है। तो गोस्वामी जी कहते हैं कि जड़ चेतन ग्रंथि पर गई, अजदपि मृषा छूटत कठिनाई। यद्यपि जड़ और चेतन की गांठें मिथ्या है, किंतु छूटना बड़ा कठिन है, ये बंधन का खुलना बड़ा कठिन है। तो गोस्वामी जी से लोगों ने पूछा कि आखिर ये बंधन यदि है कठिन, छूटना कठिन है, मिथ्या है, फिर भी छूट नहीं पा रहा है, तो छूटेगा कैसे? सुंदरकांड का पाठ करने से, कि भागवत कथा सुनने से, कि राम कथा सुनने से, कि और शिव कथा सुनने से, कि कौन कथा सुनने से गांठ छूटेगा? गोस्वामी तुलसीदास जी थोड़ा मुस्कुरा दिए। गोस्वामी जी ने कहा कि उम्मीद तो तुम लोग यही करते होगे कि हम राम जी को मानते हैं तो बता देंगे कि राम कथा से गांठ छूट जाएगी, लेकिन ऐसा मैं नहीं बताऊं। गोस्वामी जी कहते हैं किसी दूसरे की कथा तुम्हारे ये आवागमन की व्यथा को खत्म नहीं कर सकेगा। लोगों ने पूछा कि राम कथा नहीं तो वेद शास्त्र पुराण उपनिषद सब से काम चलेगा कि नहीं चलेगा? गोस्वामी तुलसीदास जी ने कहा कुछ भी काम नहीं देगा। कहा क्यों? वेदों में, शास्त्रों में, उपनिषदों में, पुराणों में कोई रास्ता नहीं बताया गया। गोस्वामी जी कहते हैं बताया बहुत गया, लेकिन उसको बताने वाले लोगों ने अपने स्वार्थ में आकर के उसमें ऐसा ऐसा पेंच लगा दिया है कि आवागमन का चक्र छूटने की वजह और उलझता चला गया। सुनिए रामचरितमानस में क्या कहा जा रहा है। श्रुति पुराण बहु कहे पाई, छूटई न अधिक अधिक अरुझाई। क्या अर्थ करेंगे इसका? इसका कौन सा अर्थ करेंगे? श्रुति पुराण बहु कहे उपाय, जीव के दुखों से निवृत्त दिलाने के लिए, जीव को आवागमन का चक्र छुड़ाने के लिए श्रुतियों में, पुराणों में, कथाओं में, शास्त्रों में उपाय तो बहुत बताए गए, लेकिन उस उपाय को किसी आत्मज्ञानी महापुरुष से जाने बगैर कथाकारों के पास जाकर के, पंडितों के पास जाकर के, केवल अक्षरों के विद्वानों के पास जाकर के यदि हम उनसे पूछेंगे तो गोस्वामी जी कहते हैं कि वो छुड़ाने के बजाय और क्या करता है? अधिक अधिक अरुझाई। समझ रहे हैं ना? ऐसा मत कहिए कि कबीर साहब ही केवल कहते हैं वेद शास्त्र काम नहीं देगा। वो गोस्वामी जी को भी कहना पड़ रहा है कि श्रुति पुराण बहु कहे पाई, छूटई न अधिक अधिक अरुझाई। गोस्वामी जी से पूछा गया कि सब चीज उलझाने वाला है तो अभी तक कोई सुलझा है कि नहीं सुलझा है? गोस्वामी जी ने कहा हाँ सुलझा है। कहा कौन सुलझा है? ध्यान दीजिए, कबीर साहब की जो धारा है, संतों की जो परंपरा है, उन कथाओं में दिन रात अपना माथा खपाने वाले लोगों को भी कबीर की पंक्ति में आके खड़ा होना पड़ता है। गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं कि सुलझा है। कहा कौन? गोस्वामी जी कहते हैं आत्म अनुभव सुख सुप्रकाशा, तब भव भेद भरम सब नासा। गोस्वामी जी कहते हैं कि जो शास्त्रों की कथाओं से अपना पिंड छुड़ा करके, पुराणों से, वेदों से, शास्त्रों से अपना पिंड छुड़ा करके आत्म अनुभव
सुख सुप्रकाशा। जो आत्म अनुभूति के मार्ग पर चला है, जो आत्मज्ञान के मार्ग पर चला है, उसी के जीवन में सुख का परम प्रकाश होगा और उसके जीवन से भय भरम और भवसागर का सदा के लिए अंत हो जाएगा और वह आवागमन के चक्कर से मुक्त हो जाएगा। अब इस जगह जो किसी व्यक्ति को यह लगता है कि आत्मज्ञान की रट केवल कबीर साहब लगा रहे हैं, गोस्वामी जी तो खाली अयोध्या भेज रहे हैं, तो इस पंक्ति में आप जब दोनों को मिलाएंगे, कबीर साहब कह रहे हैं आत्म ज्ञान बिना नर भटके, कोई मथुरा कोई काशी रे, गोस्वामी जी कह रहे हैं आत्म अनुभव सुख सुप्रकाशा, तब भव भेद भरम सब नासा। इस आत्मज्ञान के पास में तुलसीदास जी और कबीर के विचार में अंतर है कि एकता है? आत्मज्ञान के मामले में कबीर साहब का विचार अलग और गोस्वामी जी का विचार अलग है कि दोनों का विचार एक लग रहा है। इस बात पे दोनों सहमत है कि आत्मज्ञान की प्राप्ति के बिना कोई व्यक्ति चाहे कि हमारे जीवन के आवागमन का चक्र छूटेगा तो नहीं छूटेगा। थोड़ी देर के लिए आपको लगे कि गोस्वामी जी और कबीर से हट करके भी इनका उदाहरण कोई हो सकता है क्या, जिसको हम जगत गुरु शंकराचार्य कहते हैं। जगत गुरु शंकराचार्य से भी पूछा गया कि आप बताइए कि शास्त्रों से, पुराणों से, कथाओं से, कीर्तनों के माध्यम से हमारे जीवन का उद्धार होगा कि नहीं होगा? हम ब्रह्मत्व की प्राप्ति करेंगे कि नहीं करेंगे? परम शांति मुक्ति की प्राप्ति करेंगे कि नहीं करेंगे? जगत गुरु शंकराचार्य ने कहा रुको मैं बताता। विवेक चूड़ामणि नाम का उनका एक प्रसिद्ध ग्रंथ है शंकराचार्य जी का। उसको यदि किसी को पढ़ने का मौका मिला हो तो जानते होंगे। उस ग्रंथ में उन्होंने कहा है कि वदन्तु शास्त्राणि यजन्तु देवान कुर्वन्तु कर्माणि भजन्तु देवता आत्मैक्य बोधेन विना विमुक्ति न सिद्ध्यति ब्रह्म शतांतरे अपि। अर्थ क्या करेंगे इसका? वदन्तु शास्त्राणि, कोई शास्त्रों का कितना भी वदन वादन करे, बोलते रहे, सुनाते रहे, सुनते रहे, पढ़ते रहे, पढ़ाते रहे, ध्यान दीजिए, वदन्तु शास्त्राणि, शास्त्रों को कोई कितना भी बोलता रहे, यजन्तु देवान, देवताओं के नाम पर चाहे वो कितना यज्ञ हवन पूजा पाठ करते रहे, वदन्तु शास्त्राणि यजन्तु देवान कुर्वन्तु कर्माणि, देवताओं के भजन पूजन के नाम पर चाहे वो कितना भी कर्मकांड करता रहे, वदन्तु शास्त्राणि यजन्तु देवान कुर्वन्तु कर्माणि भजन्तु देवता, देवताओं का कितना बैठ करके भजन कीर्तन करते रहे, लेकिन इतना सब करने के बावजूद भी आत्मैक्य बोधेन बिना विमुक्ति न सिद्ध्यति ब्रह्म शतांतरे अपि, कि इधर सब कुछ कर ले बाकी एक आत्म तत्व का बोध न प्राप्त करे तो धरती की तो बात छोड़ो, 100 ब्रह्माओं के बीत जाने के बावजूद भी मनुष्य का कल्याण नहीं होगा, मनुष्य का उद्धार नहीं हो सकता है। इसलिए उस एक आत्मज्ञान की प्राप्ति आवश्यक है। सदगुरु कबीर साहब इसी को अपनी भाषा में कहते हैं कि मनुष्य चाहे और कितनी चेष्टा कर ले, लेकिन जब तक आत्मज्ञान को अपने जीवन में उदित नहीं होने देगा उसके जीवन के त्रिविध दुखों का अंत नहीं होगा। इसको एक साखी के माध्यम से कबीर साहब बता रहे हैं कि तौलो तारा जगमगे जौलो उगे न सूर। ध्यान दीजिए शब्द पर, तौलो तारा जगमगे जौलो उगे न सूर, तौलो जीव भरम वस डोले जौलो ज्ञान न पूर। सदगुरु कबीर साहब कहते हैं कि आकाश में तारे कभी देखे हो कि नहीं देखे हो? सब लोगों ने कहा कि देखे। का संख्या कितनी है? का गिनती नहीं बता सकते, अनगिनत कहिए उसको। सदगुरु कबीर साहब आप लोगों से प्रश्न करते हैं कि आकाश में एक नहीं करोड़ों तारे, असंख्य तारे टिमटिमाते दिखाई देते, तो किसी के मन में हो जाए कि सूर्य को आने नहीं दिया जाए, रात्रि बनी ही रहे और उस तारा को हमें भगाना है, आसमान से खाली करवाना है, अतिक्रमण मुक्त करवाना है, तो आप बताइए कि उस तारा को भगाने के लिए हम सब लोग कौन प्रयास करें जो तारा भाग जाए? नीचे से एक एक ढेला उठा लेंगे, डराएंगे तारा को, तारा भागेगा कि नहीं भागेगा?
और जगह के लोगों के डर से भागे कि न भागे, बकोड़ वाला से भाग जाए तो पता ही, सरपंच साहब भागेगा? नहीं भागेगा। कबीर साहब कहते हैं कि आसमान में असंख्य तारे दिखते हैं, बताओ कि उस असंख्य तारों को ढेला से भगाया जा सकता है? नहीं भागेगा। लाठी डंडा के डर से नहीं भागेगा, राइफल बंदूक के डर से नहीं भागेगा, तोप के डर से नहीं भागेगा। प्रत्येक आदमी, धरती के जितने आदमी अपने हाथ में एक एक एटम बम ले लेकिन मारेंगे तो उड़ा करके ही छोड़ेंगे। एटम बम के डर से तारा भी हंसने वाला होगा तो ऊपर से हंसेगा, कैसा पागल हो, हमको उड़ाने के चक्कर में तुम ही उड़ जाओगे नहीं कहेगा। तो एटम बम से भी वो डरने वाला नहीं है। करोड़ों उपाय कर लेने के बावजूद भी आसमान से टिमटिमाते तारे को हटाने का कोई उपाय नहीं हो सकता है। लेकिन कोई उपाय हम करें न करें, बस एक काम हो जाने दें कि आसमान में सूर्य को निकल जाने दें, तब क्या होगा? कहां से नोटिस भेजवाना होगा? हाई कोर्ट से कि सुप्रीम कोर्ट से? क्या करना होगा? कोई कुर्की वारंट भेजना है? नहीं, कुछ नहीं करना है, कोई उपाय नहीं, कोई परिश्रम बेकार। सूरज को आने नहीं देंगे तो इधर पूरे जिंदगी भर कितना उपाय करते रह जाए, तारा को हम भगा नहीं सकते हैं। लेकिन कुछ भी न करें, केवल सूर्य को आसमान में आ जाने दें तो सूर्य के आ जाने मात्र से सारे टिमटिमाते तारे कहां छुप जाएंगे, खोजने पर भी नहीं मिलेगा। उसी तरह से हे मनुष्य, आपके भी जीवन में दुखों और समस्याओं के, परेशानी, उलझनों और पीड़ाओं के लाखों करोड़ों तारे जो टिमटिमा रहे हैं, उसको भगाने के लिए आप इधर करोड़ों उपाय कर लो, लेकिन जब तक अपने हृदय में आत्मज्ञान का सूरज नहीं उगने दोगे, तब तक आपके जीवन से दुखों का तारा बंद नहीं होगा। दुखों का तारा टिमटिमाते रहेगा, बंधन का तारा टिमटिमाते रहेगा, अशांति का तारा टिमटिमाते रहेगा, समस्या का तारा टिमटिमाते रहेगा। जैसे तारा को टिमटिमाना बंद करवाना है तो कुछ मत करो, केवल सूर्य को आसमान में आ जाने दो। उसी तरह से आपको अपने जीवन के बंधनों का, दुखों का, समस्याओं का तारा यदि बंद करना है तो अपने जीवन में और कोई काम करो न करो, केवल हृदय में आत्मज्ञान का सूर्योदय हो जाने दो। आपके भी जीवन के दुखों का अंत हो जाए, आपके भी जीवन के परेशानी का अंत हो जाए। आपको लग रहा है कि कबीर साहब ही केवल ये उदाहरण समझा रहे हैं, क्योंकि सबके माथा में तो एक बात जरूर भरी हुई है कि निर्गुण और सगुण दोनों तो अलग अलग रास्ता है। लेकिन बंधन को काटने का पथ जहां पर भी होगा, तो चाहे वो कबीर उस रास्ते से ले जाए कि गोस्वामी जी ले जाए, सबको वही रास्ता से ले जाना होगा। क्योंकि प्रकृति ने इस संसार में, चाहे वो सगुण को मानने वाला हो कि निर्गुण का मानने वाला हो, भोजन करेगा तो नाक से करेगा कि मुंह से करेगा? ऐसा तो नहीं ना होगा कहेगा हम सगुन को मानते हैं, हम निर्गुण को मानते हैं, तो सगुन वाला मुंह से खाएगा, निर्गुण वाला नाक से खाएगा। ऐसा भी है कोई विधान क्या? जब भी दुनिया के चीजों को देखने की जरूरत पड़ेगी तो ऐसा तो नहीं है ना कि सगुन वाला आंख से देखेगा, निर्गुण वाला कान से देखेगा। देखने की जरूरत जब भी पड़ेगी तो चाहे वह सगुन वाला हो कि निर्गुण वाला हो, राम वाला हो कि कृष्ण वाला हो कि कबीर वाला हो कि मेही वाला हो कि दुनिया के और किसी वाला हो, देखने की जरूरत जब भी पड़ेगी तो सब कोई केवल आंख से ही देख पाएगा। सुनने की जरूरत पड़ेगी तो सब कोई केवल कान से ही सुन पाएगा। खाने और बोलने की जरूरत पड़ेगी तो सब कोई मुंह से ही खा बोल पाएगा। चलने की जरूरत पड़ेगी तो हर किसी को पैर से ही चलना पड़ेगा। कर्म करने की जरूरत पड़ेगी तो हर किसी को हाथ से ही कर्म करना पड़ेगा। उसी तरह से चाहे राम को माने, कृष्ण को माने, शिव को माने, कबीर को माने, लेकिन कल्याण का रास्ता जब भी तय होगा तो आत्मज्ञान के रास्ते से होगा। इसके अलावा दूसरा कोई रास्ता नहीं, चाहे कोई हो। इसी बात को जो मैं अभी बता रहा हूं कि केवल सूर्योदय होने मात्र से तारे का टिमटिमाना बंद होगा, यही उदाहरण बिल्कुल ज्यों का त्यों उदाहरण कबीर साहब का उदाहरण उठा करके गोस्वामी तुलसीदास जी ने भी रामचरितमानस में दिया है। कैसे सुनाऊं उदाहरण? सुनिए।
गोस्वामी तुलसीदास जी कहते, कबीर साहब का तो आपने सुन लिया कि तौलों तारा जगमगे जोलों उगे न सूर, तौलों जीव भरम वश डोले जोलों ज्ञान नपूर। तो कबीर साहब तो ये तुलसीदास जी महाराज से 300 साल पहले हुए थे ना उम्र में, अवस्था में। गोस्वामी तुलसीदास जी से 300 वर्ष बड़े हैं कबीर साहब। कबीर साहब के 300 वर्ष के बाद गोस्वामी तुलसीदास जी इस भारत की भूमि पर आए। तो जो बात को कबीर साहब 300 वर्ष पहले कह दिए थे, जो उदाहरण दिए थे, 300 वर्ष के बाद जब गोस्वामी तुलसीदास जी आए तो सुख और शांति का पथ पाने के लिए जब उनको वही मार्ग झलका, तो कवि हैं, बात तो वही कहेंगे लेकिन थोड़ा तरीका तो बदलेंगे ना, बदलेंगे, लेकिन बात वही कहना है, तो तरीका थोड़ा सा बदले। क्या बदले? राका पति खौड़स वही तारा गण समुदाय, वो भी तारा का नाम लिए। कबीर साहब ने भी तारा का नाम लिया कि तौलों तारा जगमगे जौलों उगे न सूर। तो सूर्य और तारा का उदाहरण कबीर साहब ने भी दिया, और उसी सूर्य और तारा का उदाहरण गोस्वामी जी दे रहे, लेकिन भाषा थोड़ा सा बदल दी। तौलों तारा ये कबीर साहब का उदाहरण है, गोस्वामी जी का उदाहरण राका पति खौडस वही तारा गण समुदाय सकल गिरिन दबलाइए रवि बिन रात न जाए। इसका मतलब क्या करेंगे आप? गोस्वामी जी कहते हैं कि राका पति खौडस वही। राका का मतलब क्या होता है? राका मन रात होता है, दिवस मन दिन, और राका मन रात। और राका के साथ पति शब्द जुड़ा हुआ है। पति का मतलब क्या होता है? आप लोगों से पूछे पति का मतलब? सामान्य अर्थ में यह जानते हैं कि जिससे विवाह हुआ है उसको पति कहा जाता है, लेकिन पति का मतलब ये विवाह तिवाह से लेना देना नहीं होता है। पति का सीधा सा अर्थ होता है स्वामी, पति का सीधा सा अर्थ होता है मालिक। इसलिए जिसके पास में लाख रुपए की संपत्ति होती है उसको लोग क्या बोलते हैं? लाखपति कहते हैं नहीं, यानी लाख रुपए के, यानी लाखों की संपत्ति के मालिक है ये, इसलिए उसको लाखपति बोला जाता है। जिसके पास करोड़ों की संपत्ति हो लोग उसको क्या बोलते हैं? करोड़पति बोलते हैं। अरबों की संपत्ति हो तो लोग उसको अरबपति बोलते हैं। और यदि कोई पूरे राष्ट्र का स्वामी हो, राष्ट्र का मालिक हो, तब उसको क्या बोला जाता है? राष्ट्रपति बोला जाता है। तो पति और पत्नी का मतलब केवल स्त्री और पुरुष से यदि बांटा जाएगा तो फिर तो अभी जो भारत देश का राष्ट्रपति कौन है? पुरुष है कि स्त्री है? यदि पति बनने का हक केवल पुरुषे लोगों को है तो द्रौपदी मुर्मू कैसे अभी राष्ट्रपति हो गया? पूरे राष्ट्र का पति है ना वो। तो पति से यदि संबंध केवल पुरुषों का होगा कि पुरुष को ही केवल पति कहलाने का अधिकार है, तो द्रौपदी मुर्मू जी जो अभी भारत देश की कौन है? वो राष्ट्रपति। तो एक स्त्री भी तो पति हो सकता है ना, केवल पुरुष ही तो पति नहीं होगा। तो यहां पति का क्या अर्थ है? पति का अर्थ यहां ना स्त्री है, ना पति का अर्थ यहां पुरुष है। पति का अर्थ है जो किसी चीज पर आधिपत्य रखता हो, किसी चीज का स्वामी हो, किसी चीज का मालिक हो, उसको पति कहा जाता है। तो चूंकि पूरे राष्ट्र का वो राष्ट्राध्यक्ष है, पूरे राष्ट्र के स्वामी है, अभी पूरा देश का प्रथम नागरिक वही है, तो चाहे वह पुरुष हो चाहे वह स्त्री हो, इससे कुछ लेना देना नहीं है। वो पूरे राष्ट्र के कौन हुए? पति हुए। तो इसलिए स्त्री होने के बावजूद भी वो राष्ट्र के पति हैं, राष्ट्र के स्वामी हैं। तो इसका सीधा सा अर्थ है कि पति का अर्थ स्वामी मालिक होता है। बात समझ में आई? तो यहां गोस्वामी